राजसमंद पुलिस ने सायरन बजाते हुए निकाली नशा मुक्ति अभियान जागरूकता वाहन रैली। क्षेत्रवासियों से नशा नहीं करने का किया गया आह्वान। राजस्थान के राजसमंद जिला पुलिस द्वारा राजसमंद अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक की अगवानी में नशा मुक्ति जागरूकता रैली निकाली गई। यह रैली केलवा पुलिस थाने के नीचे से प्रारंभ हुई। दौलत कॉलोनी, भिक्षु विहार, सूरजपोल, सदर बाजार, छतरी चौक होते हुए केलवा चौपाटी बस स्टैंड होते हुए पुलिस थाने के नीचे समाप्त हुई। रैली का तेरापंथ युवक परिषद, खाद्यान्न व्यापार मंडल, केलवा चौपाटी व्यापार मंडल, स्वच्छ केलवा, हरित केलवा, कपड़ा व्यापार मंडल आदि संगठनों द्वारा जगह जगह पर पुष्प वर्षा कर स्वागत किया गया। वाहन रैली में करीब 100 से अधिक वाहन थे जो पुलिस सायरन बजाकर नशा नहीं करने का आह्वान कर रहे थे। कुंभलगढ़ डिप्टी नरपत सिंह, थाना अधिकारी लाल सिंह शक्तावत व जिले भर से आए पुलिस निरीक्षक, उप निरीक्षक व पुलिस के जवान मौजूद रहे। और भी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।